अस्सलाम वालेकुम। तबीबा मासूमा ज़हरा मतब इनकलाब लाहौर से आज हम आपके पास लेके आए हैं ये वीडियोस जो आप देख रहे हैं। इसके अंदर मुख्तलिफ हर्बल टीज़ के बारे में बात होगी, हर्बल टीज़ के बेनिफिट्स के बारे में बात होगी, मुख्तलिफ औकात में आपको क्या और कैसे पीना चाहिए, और हमारी 6 बेहतरीन ब्लेंड्स हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले जिस टी के बारे में बात करेंगे आज के मौसम के हिसाब से। विंटर्स आ रहे हैं, ऑटम है, स्मॉग का सीजन है, हर किसी को एलर्जीज हो रही हैं, और ऐसे में कौन सी हर्बल टी है जो आपके लिए, आपके घर वालों के लिए इम्यूनिटी बूस्टिंग के साथ साथ क्योर का काम भी करेगी। तो उसके कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जिनके बारे में मैं बहुत सारे प्रोग्राम्स में आप लोगों को पहले भी बताती रही, और वो है उनाब, मुलट्ठी, खत्मी, खबाजी और क्लोव के साथ हम ये कहवा बनाते हैं जिसमें गाओ ज़ुबान का ब्लेंड भी है। अब इस सब को अगर आप खुद से लेना चाहते हैं तो आप अंसार से जाके ले सकते हैं, लेकिन जो हमारे पास टी है वो है कूजी टी के नाम से। कूजी टी ये आपको वार्मथ देती है, इम्यूनिटी बूस्टर है, आपके थ्रोट को आराम देती है, खांसी, नज़ला, जुकाम में बेहतरीन आपको इसका फायदा होता है। इसके अलावा जरूरी नहीं है कि आपको खांसी ही हो तो आप कूजी टी पिएंगे। दिस इज द बेस्ट ब्लेंड जिसके साथ आप इस स्मॉग के सीजन में अपने लंग्स को टॉनिफाई रख सकते हैं, अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट रख सकते हैं, बिकॉज इसके अंदर है मार्शमेलोज, इसके अंदर है जोजोबा, द बेस्ट सोर्स ऑफ विटामिन सी। चले आए हम बनाते हैं कूजी टी और आपको बताते हैं कि इसको हम किस तरह से बेहतरीन फायदे के साथ बना सकते हैं। तो आपने जैसे देखा कि हमने 2 कप पानी लिया, उसके अंदर 1 टीस्पून डाला हमने कूजी टी का ब्लेंड, थोड़ा सा बॉईल किया। इतना बॉईल करें कि वो 2 कप 1 कप में रह जाए और आपका बेहतरीन कूजी टी तैयार है। इसको आपने लेना है शहद के साथ, बहुत बेहतर है क्योंकि शहद आपको पता है इटसेल्फ उसके कितने बेनिफिट्स हैं, और जब हमने लेना हो लंग्स को टॉनिफाई करने के लिए, इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए, तो शहद से बेहतर मीठे की ऑप्शन और कोई नहीं है। कोशिश कीजिए अपनी ज़िंदगी से रिफाइंड शुगर को निकाल दीजिए क्योंकि चीनी सबसे ज़्यादा नुकसानदेह और शहद में शफा है। इसको अच्छा सा बनाएं एंड योर कूजी टी इज़ रेडी, जो कि आपको इस सीज़न की बेस्ट तोहफे के तौर पे आप लोगों को भी दे सकते हैं। खुद भी पिएं, खुश रहें, खुश रखें और एंजॉय करें।